हेलो व्यूवर्स, मैं अर्पित वाणिगोत्रा कल्प गेमिंग कंप्यूटर से। जैसे कि आपको भी पता है हमारे यहाँ पे क्या क्या मिलता है, तो मेरे को आपको बताने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। बट यहाँ पे मैं आपके लिए एक और चैलेंज लाया हूँ। जैसे कि ये आपको दिख रहे लुक अलाइक, कौन सा एक्टर की तरह दिख रहे, आपको आइडेंटिफाई करना है। जैसे भी आप पता चलेगा, आप नीचे दिए हुए कमेंट पे कमेंट कर सकते हो और घर से फॉलो करके आओ, सब्सक्राइब करके आओ। बट उनके लिए जीतने के लिए क्या है, मेन चीज ये अपना गेमिंग कॉम्बो फ्रंटेक से जो आएगा। इसमें गेमिंग माउस पैड, कीबोर्ड आएगा, माउस आएगा और हेडफोन्स आएगा। तो अभी ये जीतने के लिए और वैलिड अपना है 31 दिसंबर को, 1 तारीख को 1 जनवरी नया साल नया गिफ्ट आपके यहाँ पे आएगा। थैंक यू।